क्या बेबीज में हिकअप्स होना नॉर्मल है? यस, बेबी का पेट बढ़ रहा है। इट्स अ कॉमन मिसकंसेप्शन। हिकअप्स होने का सबसे कॉमन रीजन है फीडिंग के समय एयर स्वेलो करना। दूसरी चीज, ओवर फीडिंग या फास्ट फीडिंग की वजह से बच्चों में रिफ्लक्स होता है, जिसकी वजह से मिल्क फूड पाइप में वापस आने की कोशिश करता है। उसकी वजह से हमारी डायफ्राम में कॉन्ट्रैक्शंस होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से हिकअप्स होते हैं। सो पेरेंट्स हिकअप्स के समय बेबी को तुरंत वर्टिकली ले ले, या तो बर्प कराने की कोशिश करें या फिर 10 से 15 मिनट उसको कंधे से लगा के रखें।